साथ आ चुका है OB 54 अपडेट। तो आज हम मैं चेक करने वाला हूँ एनिवर्सरी और अपडेट के बाद क्या क्या कैरेक्टर में अपडेट चाहिए और पार्टी लॉबी भी देखेंगे। तो गाइस पहली चीज है हमारी पार्टी इंटरफेस आएगा, आप हो जाओगे पार्टी। आप देखो यहाँ पे मैंने थोड़ा सेलिब्रेट भी रखा है, अब तो मैं दिखा देता हूँ ये वाला बंडल जॉइंट सॉल्यूशन। तो मेरे पास एक दो सॉल्यूशन है गाइस, मैं आपको दिखा दूंगा। अगर आप यहाँ पे लगातार 3 बार जीतेंगे तो आपको मिल जाएगा। ऐसे ये वाला आइकन आएगा, आप हमेशा प्रेस करेंगे तो ऐसे मिलते मिलेगा। मेरा स्विच भी करेंगे, देखिए कौन जीतेगा। अरे यार ये बैक हो गया है, 2 मिनट रुको गाइस, मैं फिर से जाता हूँ, फिर से आपको दिखाता हूँ। हाँ तो दोस्तों हम फिर से आ चुके हैं। तो इस बार हम झील के पास नहीं जाने वाले, इस बार हम जाएंगे डांस करने। डांस करने जब तुम्हारा भी फेवरेट है। चलो यहाँ कौन होंगे, इसके बगल में ही होगा राइट में। अगर आपको कैंसिल करना है तो आपको ये दबा दो और ये ऊपर जो बंदा बैठा है आप मुझसे भी चला दो। मेरे को बता दूं कि यहाँ पे भी कैरेक्टर्स के लिए अपडेट आई है। तो ये देखो यहाँ पे हम वो कौन से एक बार ये लेते हैं, इसका नाम एक सेकंड। ओ मैंने वो कौन कैरेक्टर ले रखा है तो मैं आपको BR में दिखाता हूँ। तो फिलहाल तो इसका नाम है टाइम इविल, जो भी हो। इस पे निशान आ रहा है, एक सेकंड गाइस, इस पे इन्फिनिटी लोगो बना है। तो एक बार
पास एक सुपर ड्रोन है। और जो सुपर ड्रोन है ना, ये मेरे असली वाले पैर में ये भाई अच्छा है। देखो अगर तुम्हें ये एनिमे में रश करना है तो इसे यूज कर लो, आपका सुपर ड्रोन तो लगेगा ही और आप रश कर पाओगे। मेरे ना वाला भाई थैंक यू ये वाली अपडेट लाने के लिए। मगर दोस्तों अगर आप यहाँ तक पहुँच गए तो प्लीज़ यार लाइक सब्सक्राइब कर दो। तो नेक्स्ट हमारा ये नहीं है छोड़ो। अगर मैं एक पूरी वीडियो लाऊंगा जिसमें मैं ना सब कुछ बता दूँगा, मगर एक चीज़ बता दूँ, जो भी नैरो यूज़ करते हैं ना भाई उनकी तो वाट लग गई है। तो मैं बताऊंगा तुम्हें अगली वीडियो में। अगर तुम्हें चाहिए तो प्लीज सजेस्ट कर देना वो कमेंट बॉक्स में। तो गाइस अगले स्टोर में पहले हम जाएंगे तुम्हारे सपने तुम्हारे होश उड़ा देंगे कि हमारे मैजिक क्यूब में ये अराइवल एनिमेशन आया और वो भी दो मैजिक क्यूब लगेंगे। मगर भाई तुम्हें अगर फ्री में मिल रहा है अराइवल में तो क्यों नहीं लोगे तुम। नोट आ रहा है भाई के पीछे जाइए, कवर दिए मैं उसे मार कर ये भी दो मैजिक क्यूब बंडल है इसकी जो ये जो मतलब अजी भाई का बंडल है उसकी चेस्ट क्या भाई तुम मेरे को प्लीज़ कमेंट में बताओ। और ये देखो ये सब अभी 2 बार अपडेट होगा शायद नहीं जाने वाले के लिए क्या रहा है यहाँ पे ये हुआ ये वाला Shigawa, Salty Song. यहाँ पे हमें ग्रोजा की स्किन मिल जाएगी जो मेरे को 7 दिन के लिए मिल चुकी है। और यहाँ पे सारे रिवार्ड है। अब मेरे को पक्का लगा है कि Shigawa, Salty Song. Shigawa, Salty Song. पार्टी रहने वाला है पार्टी तो उसका कोई 30 सेकंड नहीं होता है। खुद देखो भाई बाहर ला के 10 सेकंड है ना 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 देखो सही में और
चूज करता हूँ अपना क्लोन। अब देखिए ये क्लोन क्या काम करता है मैं समझाता हूँ। जब हम झाड़ियाँ बनेंगे ना तो हमारे में से और दो डमी निकलेंगे जिसमें झाड़ी और दूसरा वाला तो कैसे है पता ही होगा, नहीं पता तो बताइए चलिए मैं दूसरे को बनाऊंगा तो। और ये देखो मैं इसकी बात कर रहा था, बंदा मार दे भाई। ये देखो इसकी बात कर रहा था भाई, कैसा ही सामने बंदा है देख। चाह रहा था कि अर्सेनल के अंदर तुम्हें एक ऐसा चीज मिलती है में तो हो नहीं पाया, कोई बात नहीं। एक बार CS ट्राई करते हैं कि CS में क्या होगा। तो गाइस गेम हो चुका है स्टार्ट अपना। तो यहाँ पे मैं तुम्हें एक चीज दिखाना चाहता हूँ, अगर हम किसी भी गन के ऊपर डबल टैप करते हैं तो ओके गाइस मैंने कर लिया है एक सेकंड मैंने भी कर लिया अपनी साउंड थोड़ी टेस्टिंग वो पहला राउंड। ओके यहाँ पे बात हो जाए टाइम रेट की, बहुत ही अच्छा भाई। और मैं जल्दी से ले लेता हूँ। चलो मैंने MP5 ले लिया, तो जल्दी से हो जाओ राउंड स्टार्ट। वैसे अगर एक्टिवेट करते हैं तो हम 7 से चलने लगाते हैं हमारे कोरोना की फील्ड, तुम्हें तो पता ही होगा। ऐसे करना ऐसे भी नहीं होगा ना। तो सामने है MP5 ऐसा नहीं जैसे इस लड़की पे देख पा रहा हूँ कि मेरे पास कितनी ग्लूअल है। यहाँ पे आ जाता है तो आप अगर आपसे कोई दोस्त झूठ बोले तो आप उसे पकड़ सकते हो। है बे तेरे पर ग्लूअल मेडिकेट तो है, हाँ ये तो झूठ लगेगा।
दूं, क्योंकि मेरी जो वीडियो रिकॉर्ड हो गई ना भाई, मैं सही बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा लंबी बन गई है। अरे जल्दी आ भाइयों, वैसे मेरा माइक तो ऊपर मैं ऑन भी नहीं। ओके भाइयों और बहनों, अपना हो चुका है MB3 का इसको खुद देखो, इतने बॉट लोग आए ना, ये देखो। अब मैं इसके लिए जाता हूँ, भाग के जाएगी वाइफ करने भाई। ये गई, अभी देखो वाह। अरे दोस्तों मैं क्या बोलूँ, मुझसे तो कुछ एक मैच भी नहीं जीता जा रहा। अगर तुम्हें मुझसे मेरे साथ खेलना है तो ये रही मेरी UID, इसे कॉपी कर लो। ये देखो वीडियो तुम्हें भाई ने को कोई मतलब इन्वाइट भेज दे तो मैं उठा लूँगा, अगर तुम्हें मेरे साथ वीडियो बनानी है तो। भाई ना वाली वीडियो खेलने के लिए ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।